अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ख्वाबों की ताबीर में आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जिस ख्वाब की ताबीर वो है ख्वाब में तोता देखना। तोता देखना, तोता पकड़ना, तोता उड़ते हुए देखना, तोते का गोश्त खाना और इसी से रिलेटेड आज की और भी आपको ताबीरें इस वीडियो में मिलेंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियोस को ज़रूर लाइक किया करें। ख्वाब में तोता पकड़ना, जिन्होंने देखा है कि वो ख्वाब में तोता पकड़ रहे हैं, कहीं बैठा है दीवार पे या कहीं भी किसी भी जगह पे और उन्होंने पकड़ा है तोते को, तो ये जो है इसकी ताबीर है कि उनको नौकर या बेटा हासिल होगा जिससे उनको नफ़ा या फ़ायदा पहुँचेगा। इसके अलावा अगर किसी ने तोतों को यहाँ उड़ते हुए देखा है, उड़ाते हुए देखा है, तो इसकी जो ताबीर है वो ये है कि उनका बेटा जो है वो घर से भाग जाने की अलामत है या नौकर जो है वो हाथ से निकल जाने की दलील है। और अगर किसी ने ख्वाब में तोता देखा है सिर्फ़, तो उसकी जो ताबीर है वो बेटा या नौकर मिलने की है और माले हराम हासिल होने की दलील है। और अगर किसी ने ख्वाब में देखा है कि तोते को मारा है, उन्होंने तोते को मारते हुए ख्वाब में देखना, तो कंवारी औरत से निकाह होने की अलामत है। और अगर किसी ने ख्वाब में देखा है कि वो तोता उनके मुंह से निकल रहा है, तोते को मुंह से अपने निकलते हुए देखना, तो बेटा होने की अलामत है जो कि उनकी शान में बुरी बातें बोलेगा, यानी उनके अगेंस्ट होगा, तो ये इस बात की अलामत है। इसके अलावा किसी ने ख्वाब में तोते का शिकार किया है, तोते के शिकार पे निकले हैं, तोते का शिकार करते हुए देखा है खुद को, तो इसकी जो ताबीर है माले हराम हासिल होने की और ज़िल्लत और बदनामी की अलामत है। और अगर किसी ने ख्वाब में तोते का गोश्त खाते हुए देखा है खुद को, तो दौलत नाजायज़ तरीके से हासिल करेंगे वो, रिश्वत और सूद हराम खाने की तरफ ये ख्वाब दलालत रखता है। इसके अलावा ख्वाब में अगर किसी ने देखा है कि उनको तोती मिली है, तोती को पाया है, उन्होंने तोती किसी ने दी है या तोती ली है, कहीं देखी है, तो कंवारी लड़की हासिल होने की अलामत है या फिर नेक शागिर्द मिलने की दलील है। और अगर किसी ने ख्वाब में देखा है कि वो तोता या तोती से बात कर रहे हैं या कर रही हैं, तो कोई दोस्त मिलने की अलामत है, लेकिन बेवफ़ा पाएंगे उनको। इसके अलावा अगर किसी ने ख्वाब में तोता और तोती को अपने आप बातें करते हुए देखा है, बातें करते हुए पाया है, तो उसकी जो ताबीर है कि बातूनी होंगे और बातों से बदनाम होने की दलील है उनके। मज़ीद ख्वाबों की ताबीर जानने के लिए हमारे साथ रहें, अपना बहुत सारा ख़याल रखें। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।